हेलो, नमस्ते। मैं डॉक्टर संपूर्णा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर संपूर्णा योगा में। आज मैं आपको बहुत ही इफ़ेक्टिव काढ़ा बताने जा रही हूँ, इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। इसको आप कोरोना सुरक्षा कवच भी बोल सकते हैं या फिर वर्ल्ड बेस्ट डिटॉक्स टी भी बोल सकते हैं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है, जितना भी वायरल इन्फेक्शन है उसको दूर करने के लिए, साथ ही सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ले की प्रॉब्लम को, ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, साथ ही कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए और भी हज़ारों फ़ायदे हैं इस काढ़े से। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से इसको बनाना है। तो इस इम्यूनिटी बूस्टर काढ़े को बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन को गर्म करने रख देते हैं और इसके लिए हमें चाहिए 3 ग्लास में पानी ले रही हूँ। देखिए 3 ग्लास पानी लूँगी मैं और इस पानी को गर्म करने के लिए रख दिया है मैंने। 3 बड़े ग्लास पानी ले लीजिए, एक पैन में गर्म करने के लिए रख दीजिए। इसके बाद जब तक पानी गर्म हो रहा है मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें क्या क्या चाहिए हमें। देखिए दालचीनी चाहिए, मुलैठी, तेज पत्ता, गुड़, अर्जुन की छाल, ये पाउडर है उसका, ये पीपली है, ये देखिए ये पीपली, ये सौंफ, लौंग चाहिए, सूखा धनिया चाहिए, ये शतावरी है, हल्दी पाउडर चाहिए। यदि आपके पास कच्ची हल्दी है तो बहुत बढ़िया बात है, अदरवाइज़ हल्दी पाउडर आप ले सकते हैं। इसके अलावा दाना मेथी, अजवाइन, जीरा, तुलसी, बड़ी इलायची और काली मिर्च, अदरक, और ये है गिलोय, इसको अमृता भी बोलते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है वायरल इन्फेक्शन को दूर करने के लिए और फीवर को दूर करने के लिए। इसके साथ साथ ये हम नीम की कुछ पत्तियां डालेंगे इसमें और लेमन। तो सबसे पहले इसमें आप एक तेज पत्ता डाल दीजिए, तेज पत्ता बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। इसके बाद आप ये इतना बड़ा दालचीनी डाल दीजिए, इसको आपको टुकड़े करके डालना है। आप चाहें तो हिमाम दस्ते में सभी चीज़ों को कूट के डाल सकते हैं। मैं इसको लो फ्लेम पे कर देती हूँ और हम इन सभी चीज़ों को हिमाम दस्ते में कूट लेंगे। तो देखिए हिमाम दस्ते में हमने डाली ये दालचीनी और ये देखिए मुलैठी। तो मुलैठी आप इतनी ले लीजिए मुलैठी, ये 4 पीस मैंने लिए मुलैठी के, इनको हिमाम दस्ते में डाल दीजिए। और ये जो पीपली है बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है, तो आप इसको आप 2 या 3 ले सकते हैं। ओके। इसके बाद ये अर्जुन की जो छाल है उसका पाउडर है, तो इसको तो हम ऐसे ही डाल देते हैं। और हम लेंगे करीब 4 लौंग, 4-5 लौंग ले लीजिए आप।
और आप चाहें तो हिमामदस्ते में कूट के भी डाल सकते हैं। और फिर इसी तरह से सूखा धनिया, 1 चम्मच धनिया, ये शतावर है, ये पाउडर है तो इसको हम ऐसे ही डाल देते हैं। ये 1 चम्मच शतावर डाल दीजिए। और ये जीरा जो सब्जी में डालते हैं, तो आधा चम्मच जीरा ले लीजिए आप। यदि आपके पास कच्ची हल्दी है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ हल्दी पाउडर ले लीजिए आधा चम्मच। देखिए आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए। और लौंग हमने डाल दिए हैं। अब ये सौंफ ले लीजिए और सौंफ डाल दीजिए लगभग 1 चम्मच। ये जो सौंफ है, दाना मेथी है, अजवाइन है और जीरा है और धनिया है, इसको आप चाहें तो रात में भिगो सकते हैं और फिर उस पानी को आप यूज़ कर सकते हैं, तो भीग के और अच्छा सा कलर आ जाता है। इसके बाद देखिए आधी चम्मच मेथी दाना लेंगे, दाना मेथी। तो इस तरह से हमने इसमें से सारे डाल दिए हैं। अब ये तुलसी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तुलसी, तो तुलसी के कम से कम 10 पत्ते डाल दीजिए आप। और ये काली मिर्च, 8-9 काली मिर्च के दाने डाल दीजिए। और ये है बड़ी इलायची, तो बड़ी इलायची भी डाल दीजिए। 1 बड़ी इलायची डाल दीजिए कूट कर। तो अभी मैं ये जो मुलैठी है, दालचीनी है और धनिया है, लौंग है, इसको थोड़ा सा कूट रही हूँ जिससे कि थोड़ा सा ये बारीक हो जाए बहुत। और इसमें हम देखिए ये हम आपको इतना अदरक लेनी है, इतनी अदरक लेनी है। इसको भी आपको या तो आप कस के डाल दीजिए, देखिए इस तरह से आप कस के डाल दीजिए, या फिर आप कूट भी सकते हैं। इस तरह से मैं कस के डाल रही हूँ अभी। यदि आपके पास नीम की पत्तियाँ तो बहुत अच्छी बात है, तो थोड़ी सी नीम की पत्तियाँ डाल दीजिए। देखिए थोड़ी सी पत्तियाँ डाल रही हूँ मैं इसमें, नीम की पत्तियाँ। इनमें से यदि कोई सामान आपके घर में नहीं भी है तो चलेगा, कोई बात नहीं, जो आपके पास है अवेलेबल है वो आप डाल सकते हैं। यदि आपको पित्त की प्रॉब्लम है, गर्मी बहुत लगती है, पित्त बढ़ा हुआ है, एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है, तो आप चाहें तो लौंग और काली मिर्च, अजवाइन थोड़ी सी कम मात्रा में और ये पीपली थोड़ी सी कम मात्रा में डाल सकते हैं। तो अदरक हमने ले लिया। और फिर देखिए ये गिलोय, इतना जो गिलोय है, ये गिलोय है, इसको इतना गिलोय में डाल दूंगी और इसको पहले मैं कूट लूँगी। तो इस तरह से मैंने तोड़ लिया और फिर मैं इसको हिमामदस्ते में कूट लूँगी।
जब तक पानी गर्म हो रहा है तो मैं इसको कूट रही हूँ। देखिए अब ये इस तरह से मैंने कूट लिया है। इसमें गिलोय है, मुलैठी है, सूखा धनिया है, तो इसको मैं डाल दूँगी। इसको पानी में डाल देती हूँ, थोड़ा बड़ा बड़ा है इसलिए। देखिए इस तरह से लगभग हम इसमें 20 चीज़ें डाल रहे हैं। और देखिए इसमें गुड़ भी डालेंगे हम, लेकिन थोड़ा सा गुड़ थोड़ा सा बाद में डालेंगे हम। और अब थोड़ा सा इसको मैं चला लेती हूँ, फ्लेम को थोड़ा सा तेज कर देती हूँ मैं। तो हमने 3 गिलास पानी लिया है और जब पानी लगभग 2 या 2.5 गिलास रह जाएगा तब तक हम इसको पकाएंगे। लौंग हर तरह के इन्फेक्शन, सर्दी, खांसी, जुकाम को दूर कर बॉडी के ऑक्सीजन लेवल को बनाए रखने का काम करती है। दालचीनी हार्ट के लिए बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल व बुखार को दूर करती है, इम्यूनिटी बूस्टर है। तेज पत्ता हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए एक सुरक्षा कवच का काम करता है, वायरल इन्फेक्शन से बचाता है। काली मिर्च हमारे शरीर को डिटॉक्स करती है। हल्दी एंटीऑक्सीडेंट का काम करती है, ब्लड को प्यूरिफाई करती है। तुलसी हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। गुड़ फेफड़ों को साफ करता है, ताकत देता है। अजवाइन कॉन्स्टिपेशन को दूर कर हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करती है। गिलोय, इसे अमृता भी कहते हैं, इस जीवन रक्षक जड़ी बूटी या फिर संजीवनी बूटी भी बोल सकते हैं। वायरल फीवर को दूर कर इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। मेथी ब्लड प्यूरिफाई करती है, डायबिटीज को दूर करती है। जीरा एंटीऑक्सीडेंट है। सौंफ कफनाशक है, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी है। पीपली ब्रोंकाइटिस से लेकर अस्थमा, सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, गले में खराश, लंग्स इन्फेक्शन, फेफड़ों के रोग, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स को दूर करती है। नीम एक मेडिसिनल प्लांट है, डायबिटीज को भी दूर करती है, स्किन एलर्जी को दूर करती है, ब्लड को प्यूरिफाई करती है। अश्वगंधा शरीर में कैंसर सेल्स को खत्म करती है, कीमोथेरेपी से होने वाले साइड इफेक्ट से बचाती है, इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। शतावर और अर्जुन की छाल हार्ट डिजीज से बचाती है। और इस काढ़े में डाली जा रही सभी चीज़ें कोरोना या किसी भी वायरल इन्फेक्शन से बचाती है। सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, ब्रीदिंग प्रॉब्लम से भी बचाव करती है और लंग्स को प्यूरिफाई करती है, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दूर करती है, ब्रीदिंग से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को दूर करती है और हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। तो ये मैं पूरे अपने परिवार के लिए बना रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप इसको हर्बल टी की तरह पी सकते हैं, कोरोना काढ़ा समझ के पी सकते हैं, डिटॉक्स टी समझ के पी सकते हैं। और ये आपको डेली पीना है, मॉर्निंग में एंड इवनिंग में। आप इसको कभी भी पी सकते हैं, खाली पेट भी पी सकते हैं, खाना खाने के बाद भी पी सकते हैं। लेकिन यदि आप खाली पेट पीते हैं तो और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाएगा ये। सीरियसली बहुत अच्छी खुशबू है इसकी, बहुत अच्छी खुशबू है। ये आपकी पूरी बॉडी को डिटॉक्स करेगा, क्लीन करेगा, ब्लड को प्यूरिफाई करेगा, जितनी भी ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनको दूर करता है ये काढ़ा। और आपकी इम्यूनिटी को, स्ट्रेंथ को बढ़ाता है, कोई भी वायरल इन्फेक्शन है उसको दूर करता है, जितना भी गले में कफ जमा हुआ है, छाती में कफ जमा हुआ है, उसको दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। और इसे आप बच्चों को भी पिला सकते हैं। यदि 1 साल का बच्चा है तो आप उसको 1 चम्मच दे सकते हैं। 1 साल से ज़्यादा का अगर बच्चा है 1 से 2 साल के बीच में तो आप 1 चम्मच दे दीजिए। और अगर 2 साल का बच्चा है तो आप उसको 2 चम्मच दे सकते हैं। और 2 से 10 साल का जो अगर बच्चा है तो आप उसको 3 से 4 चम्मच भी दे सकते हैं। और 10 साल से ऊपर का जो बच्चा है उसको आप 1 कप दे सकते हैं। और 1 कप ही आपको भी पीना है, मॉर्निंग में, इवनिंग में।
ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है सीरियसली। यदि आप इसको रेगुलर पीते हैं तो आपको कोरोना वायरस का जो इन्फेक्शन है वो दूर हो जाएगा, वो नहीं होगा। ब्रीदिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जितना भी ब्लॉकेज है छाती में, कफ जमा हुआ है, उसको दूर करने के लिए। साथ ही देखिए इसमें हमने दाना मेथी डाला है, तो डायबिटीज़ को क्योर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। सौंफ बहुत अच्छी होती है, कफ नाशक होती है सौंफ। और अब हम इसमें डाल देंगे देखिए गुड़। आप इसमें देखिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैं अभी इसमें देखिए इतना गुड़ डाल रही हूँ, तो इतना गुड़ आप डाल दीजिए इसमें। और थोड़ा सा इसको लो फ्लेम पे कर देते हैं, थोड़ा सा इसको हम पकने देंगे और इसको ढक्कन लगा के रख दीजिए। इस तरह से मैंने इसको ढक दिया है। कुछ देर हम वेट करते हैं, लगभग 10 मिनट्स। और 10 मिनट्स के बाद हमारा जो काढ़ा है वो एकदम रेडी हो जाएगा। यकीन मानिए ये बहुत ही हेल्दी काढ़ा भी है, साथ ही साथ बहुत टेस्टी काढ़ा भी है। तो जब आप पिएंगे तो आपको यदि चाय पीने की आदत है तो वो भी आप भूल जाएंगे। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी काढ़ा है और आपको ये काढ़ा 100 साल तक हेल्दी रखने के लिए, जीवित रहने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। यदि आप इस काढ़े को रेगुलर पीते हैं तो किसी भी प्रॉब्लम से आप बच सकते हैं। इनमें से यदि आपको किसी भी चीज़ से यदि एलर्जी है, प्रॉब्लम है, सूट नहीं करती है, तो आप उस चीज़ को हटा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है ये सभी चीज़ें, लेकिन हाँ बहुत सारी चीज़ें इसमें बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। तो ऐसा मत कीजिएगा कि आप जो मेन चीज़ है उसको ही हटा दें। जैसे दालचीनी बिल्कुल नहीं हटानी है, मुलैठी बिल्कुल नहीं हटानी है, आपको लौंग नहीं हटानी है, काली मिर्च नहीं हटानी है, सभी बहुत इफ़ेक्टिव है। तो कोशिश कीजिएगा कि आप सारी चीज़ें आप डालें इसमें, तो बहुत बेहतर होगा। मैंने लगभग 20 चीज़ें इसमें डाली हैं। तो इस तरह से लो फ्लेम पे मैं अभी इसको पका रही हूँ। देखिए मैं आपको एक और बात बता दूँ, आप चाहें तो इसकी स्मेल भी ले सकते हैं, स्टीम ले सकते हैं। और ये जो हमारा सामान है, जब ये काढ़ा बन जाएगा और इसका जो सामान है छानने पर जो बचेगा सामान, इसको आप स्टीमर में यूज़ कर सकते हैं, स्टीम लेने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और स्टीम लेने के समय जब आप इस मसाले को यूज़ करेंगे तो आप अपने दूध वाली चाय भी बना सकते हैं या फिर अपनी स्टीमर में डाल के स्टीम ले सकते हैं। और इसमें साथ में फिर आप स्टीम जब ले रहे हैं तो कपूर भी ऐड कर सकते हैं और बहुत ही इफ़ेक्टिव होगा ये स्टीम आपकी नोस्टल्स को ओपन करने के लिए। जितना भी छाती में, गले में कफ जमा हुआ है उसको दूर करने के लिए, ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ले की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। तो अभी हम 10 मिनट्स वेट करते हैं। देखिए वाओ, देखिए कितना अच्छा बन रहा है ये। तो इस काढ़े में काफ़ी कम हो चुका है ये काढ़ा। इस काढ़े में जो हम लेमन है वो बाद में डालेंगे, छानने के बाद डालेंगे। और आपको पता है लेमन तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है, साथ ही लेमन में विटामिन सी भी होता है। देखिए काफ़ी अच्छा, इसका स्मेल बहुत अच्छी है, कलर मुझे नहीं पता लेकिन स्मेल बहुत ही अच्छी है। ये काढ़ा एक तरह से अमृत की तरह है, जीवन रक्षक काढ़ा भी इसको बोलते हैं, जीवनदायी काढ़ा है, जीवन को बचाने वाला काढ़ा है और हर तरह की प्रॉब्लम से दूर रखने वाला ये काढ़ा है। आपको कभी भी हृदय से रिलेटेड, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स नहीं होगी। आर्टरीज ओपन रहती हैं, बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। जिनको कॉन्स्टिपेशन, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम है उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है ये काढ़ा। इतना हेल्दी काढ़ा है ये और
कोरोना वायरस के इन्फेक्शन को बचने के लिए, इन्फेक्शन को दूर करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। मुझे बहुत जल्दी है इसको पीने की, बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है और ये बहुत इफ़ेक्टिव है। देखिए, आपके घर में कोई भी गेस्ट आता है तो आप बजाय कुछ और पिलाने के ये पिलाइए। ये एक बहुत ही हेल्दी ड्रिंक है और इससे अच्छा गिफ्ट कुछ नहीं हो सकता, इससे ज़्यादा मेहमान नवाजी कोई नहीं हो सकती, क्योंकि आप उसको, आपके जो गेस्ट आ रहे हैं उसको आप, ये काढ़ा नहीं है, ये उसके जीवन की रक्षा के लिए आप उसको पिला रहे हैं। ये इतना अच्छा है। तो अपने घर में, आपके घर में यदि कोई गेस्ट आता है तो आप इसी को ही पिलाइए। अपनी फैमिली मेम्बर्स को भी आप इस काढ़े को पिलाइए, डेली बनाइए, डेली पीजिए। आप चाहें तो 3-4 दिन में या 1 वीक में आप थोड़ा सा गैप भी ले सकते हैं और फिर वापस इसको स्टार्ट कर सकते हैं। और यदि आपको लग रहा है कि थोड़ा सा हमें यूरिन में जलन हो रही है, एसिडिटी बढ़ गई है, तो आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा लौंग, क्योंकि अभी गर्मियां हैं, तो थोड़ा सा लौंग, काली मिर्च और ये बड़ी इलायची और पीपली और अजवाइन, इसकी जो मात्रा है उसको थोड़ा कम कर सकते हैं। तो देखिए ये इतना अच्छा पक रहा है, वाओ। अब चलिए हम इसको छान लेते हैं। हम इसको बंद कर देते हैं। ओके, बंद कर दिया मैंने और फिर इसको छान लेते हैं। आप चाहें तो इसको केटली में भर के रख सकते हैं और दिन में आपको किसी भी फैमिली मेम्बर को पीना है तो वो अपने आप से उस केटली में से लेके पी सकता है। किसी भी फ्लास्क में भर के रख सकते हैं जिसमें वो गर्म रहे हमेशा, तो आप कभी भी पी सकते हैं। आप शाम को बना के रख सकते हैं। यदि आपको सुबह इतना टाइम नहीं है तो आप रात में इसको बना के रख सकते हो। सुबह सुबह आपका जो हेल्दी डिटॉक्स टी है वो तैयार है, आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और आप तुरंत इसको पी सकते हैं। देखिए, छानने के बाद ये सब बच चुका है, ये इतना सारा ये मसाला इसका बच चुका है। तो आप चाहें तो इसको दूध वाली जो चाय बनाते हैं उसमें डाल के इसको यूज़ कर सकते हैं, या फिर जब आप स्टीम ले रहे हैं तो स्टीमर में इसको डाल सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है आपके नोस्ट्रल्स को ओपन करने के लिए, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक को क्लियर करने के लिए, और इसको करने से आपके जो लंग्स हैं, फेफड़े हैं, वो एकदम से क्लीन हो जाते हैं और अच्छे से आपको सांस आने लगती है। जिनको भी ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो रही है उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, कोल्ड की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। और अब मैं इस काढ़े में डाल देती हूँ लेमन। तो लेमन डाल दूंगी। और देखिए, यदि आप गुड़ नहीं डालना चाहते तो गुड़ की जगह आप हनी भी यूज़ कर सकते हैं, शहद यूज़ कर सकते हैं। और यदि आप मीठा टेस्ट नहीं पसंद है आपको तो आप चाहें तो लेमन प्लस काला नमक डाल सकते हैं इसमें। तो मैं अभी इसमें लेमन डाल रही हूँ। लेमन को आप निचोड़ के डाल दीजिएगा। तो देखिए हमारा काढ़ा बनकर तैयार है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। चलिए पी के देखते हैं कैसा है। वाह, रियली ये बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी है। देखिए, यदि आपको जो हमने नीम की पत्तियाँ डाली हैं, मेथी डाली है, यदि उनका टेस्ट आपको अच्छा नहीं लगता है, ज़्यादा कड़वा लगता है, तो आप चाहें तो नीम की 1-2 पत्तियाँ डाल सकते हैं केवल। और दाना मेथी जो हमने डाला है वो भी आप थोड़ा और कम क्वांटिटी में डाल सकते हैं, जिससे कि आपको थोड़ा सा कड़वापन ना आए आपके काढ़े में। तो ये आप कर सकते हैं। और आप चाहें तो लेमन आपको बाद में ऐड करना है इसमें, और इसके बाद आप चाहें तो गुड़ की जगह आप हनी डाल सकते हैं, शहद डाल सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आप चाहें तो इसमें काला नमक भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन बाद में।
ये बहुत ही टेस्टी है, सीरियसली पूरी बॉडी को डिटॉक्स करने वाला ये काढ़ा है। बहुत ही हेल्दी काढ़ा है, आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने वाला काढ़ा है। तो आप प्लीज़ जल्दी से जल्दी इस वीडियो को देखने के तुरंत बाद आप स्टार्ट कर लीजिए इसको बनाना, और आप भी पीजिए और अपने फैमिली के सभी मेंबर्स को आप इस तरह से डेली यही काढ़ा बना के पिलाइए। आप यकीन मानिए, आपको कुछ भी नहीं होगा। हर बीमारी से, हर वायरस से आपका आपकी जो प्रोटेक्शन होगी, और आप बहुत अच्छे से सुरक्षित रहेंगे, और आपके जो बच्चे हैं वो भी बहुत अच्छे से रहेंगे, हेल्दी रहेंगे। और इससे भूख भी बढ़ती है, डाइजेशन के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है। और इस काढ़े की जो रेसिपी है इसको आप अपने रिलेटिव्स को, फ्रेंड्स को, सभी को शेयर कीजिए। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा। थैंक यू सो मच। थैंक यू।